मकान बनाए हैं, पानी में गिर गया। एक तो घर बनाए थे, घर गिर गया है पानी में। खाए ले साफ नहीं छे, जमीन जगह सब दहाय भसाई गेल। घर में सामान सब बहुत छियानत भेलै। भाग गया, हाँ भाग गेले, घर भाग गेले, घर बाबू भाग गेले, घर नहीं छे, घर भाग गेले। टट्टी उट्टी कुछो नहीं छे, सब चीज गिर पड़ गेलै। दो आदमी से जा रहे, एक आदमी बच गए। हमार भाई साहब जैसे से वो मतलब पानी के करंट में डूब गए, जते रहे रेत में जैसे से भसिया गए। तय के बाद जैसे से ओकरा पाँच 5,000 लोग आए हुए थे। अभी इस समय अभी 12,000 यहाँ लोग पहुँचे हुए हैं। और उनको खाने का व्यवस्था, उस समय उनके पास कुछ नहीं था, केवल कपड़ा, शरीर पर कपड़ा था और न खाने का कोई सामान था, न रहने का कोई जगह था। यहाँ पर जो भी हुआ है सब मतलब कैंप के द्वारा इंतजाम किया जा रहा है उनका। 3 सितंबर को यहाँ टेंट आ गया और करीब हमने 600 परिवारों की सूची बना करके और यहाँ पर टेंट वितरण किया। टेंट वितरण करने के बाद यहाँ के लोगों को काफ़ी राहत महसूस हुई। लोगों ने गुरुजी को काफ़ी धन्यवाद भी दिया। भोजन में हम अभी यहाँ सूखा भोजन ही दिए, चूड़ा, सत्तू, बिस्किट, बच्चों के लिए दूध, नहाने के लिए साबुन। करीब यहाँ हम इस तरह का 6,000 लोगों के बीच अपना गुरुजी का द आर्ट ऑफ लिविंग की तरफ से यहाँ वितरण हो रहा है। चूड़ा मिलता है और बिस्कुट मिला है और यह 2 चादर मिला है, 2 गमछे मिला है। खाना या नाश्ता मिले छे, भोर के तो रात में मिले छे। आटा मिला है, ये 1 किलो करके आटा मिला है हम सबको। वही खा करके हम लोग भर दिन रहता है, फिर सुबह भोरे में मिलता है। एक रोज सर आटा दिया था भोर में। कहने का मतलब भैंस भी दह गया, गाय भी चला गया, बकरी भी चला गया। सिर्फ जान लेकर के यहाँ आए। रात में पानी पले तो ये झोपड़ी में के लिए खाना के बहुत व्यवस्था दिलके, एहन माने जे नहीं दिलके, खाना के बहुत व्यवस्था दिलके। आँख मुँह फूल गए, जगह और फूल गए हैं, दिलके सब चीज पूरा दिलके। नहीं कहवे जो नहीं दिलके, सब चीज पूरा दिलके। यहाँ पर हर चीज मिल रहा है। अरे बाबा, अरे बाप रे, बाबा के तरफ से सब चीज मिल गए। अरे बाप, क्या कहवे जो नहीं मिल रहे, सब चीज मिल रही है। खाना पीने के खैबो के लिए पोटरी में रखबो के लिए, खैबो के लिए पोटरी में रखबो के लिए बाबा के इतने शक्ति से बहुत के लिए। यहाँ पर जब से आर्ट ऑफ लिविंग का कैंप लगा हुआ है तब से उनके कार्य में भी मैं मदद कर रहा हूँ और उनका कार्य सही ढंग से चल रहा है। और जो भी दवाइयाँ बट रही है वो भी सही ढंग से चल रहा है। यहाँ के मतलब जो भी शिविर में आए हुए पब्लिक है उनको अच्छी ढंग से दवा मिल रही है और उनका काम भी अच्छा ढंग से चल रहा है। उनके लिए रहने के लिए व्यवस्था हुआ है और उनका कपड़ा, भोजन और दवा का सभी व्यवस्था अच्छा ढंग से चल रहा है। परेशानी तो नहीं है, कोई शिकायत नहीं।